अगर आपके शहर पर ज़ॉम्बी हमला हो जाए तो रक्षा के लिए इन 5 में से किस डॉग को चुनोगे? नंबर 4 पर है डोगो आर्जेंटिनो, एक बेरहम डॉग जो एक कमांड पर ज़ॉम्बी की धज्जियां उड़ा सकता है। नंबर 3 पर है पिटबुल टेरियर, एक चलता फिरता बुलडोजर जो अपने मालिक पर आ रहे हर खतरे को जड़ से उखाड़ देता है। नंबर 2 से पहले पिटबुल सपोर्टर्स वीडियो को लाइक करो। नंबर 2 पर है बैन डॉग, ज़ॉम्बी का सबसे बुरा सपना, क्योंकि इसका 700 PSI का जबड़ा एक ही बार में ज़ॉम्बी को चीर देगा। नंबर 1 पर है वुल्फ हाइब्रिड, जितना खूबसूरत उतना ही बेरहम, जो कुछ ही सेकंड्स में ज़ॉम्बी का ककुम्बर बना देगा। तो आपका ज़ॉम्बी फाइटर डॉग कौन होगा? कमेंट करो।